हेलो एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। अच्छा सही से बताना किसका चोखा सुन के चोखे जैसा मुंह बन जाता है। यार मेरा भी ऐसे ही बन जाता है क्योंकि मुझे ना चोखा बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है। लेकिन अगर ऐसा बना हो तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। हमारे यूपी में बाटी चोखा बहुत ज़्यादा फेमस होता है और जो चोखा बनता है ना वो बहुत अमेजिंग बनता है, बिल्कुल ऐसे ही। तो सबसे पहले आप आलू उबाल लो, उसमें धनिया, मिर्च, मसाला सब कुछ ऐड कर लो। उसके बाद प्याज़, बैंगन, तेल, नमक और स्पेशली मसाला मिर्च आप ज़रूर ऐड करिएगा। आई होप यू लाइक दिस वीडियो। डोंट फॉरगेट लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। टेक केयर, बाय बाय।